अच्छा, ये बड़ा पिंजरा है और इसमें मैं अब आपको सारे परिंदे दिखाता हूँ। देखें ना इन परिंदों को, माशाल्लाह। इसके इर्द गिर्द में एक चक्कर लगाता हूँ तो सारे परिंदे आप देख सकेंगे ना। इसको आप देखें, सारे परिंदे इसमें मौजूद हैं। ब्लू पी फाउल इसका नाम है। तो देखें ना, बिल्कुल जी बिल्कुल। परिंदों को आप देख सकते हैं। देख क्या करता है, परिंदों के लिए सारी सहूलियात मौजूद है। Look at these peacocks in the house. दूसरी पिंजरे है, बंदर है, चिंपैंजी है, बहुत कुछ है। ये स्नैक हाउस भी है। इधर स्नैक्स होते हैं। देखें परिंदे। वाइट पी फाउल, वाइट पी फाउल लिखा है लेकिन है नहीं, ये क्या मसला है। ग्रे ग्राउंड क्रेन, the name of this is crane. ये सिर्फ मैं इस बड़ी पिंजरे के इर्द गिर्द चक्कर लगाता हूँ तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना बड़ा है पेशावर ज़ू का ये परिंदों का पिंजरा। फूल तोड़ना मना है। अच्छा, सफ़ेद मोर, वाइट पी फाउल, ये वाइट पी फाउल है। अच्छा, लेडी अमहेरस्ट फिजेंस, चकोर पैट्रिज और इधर तक ये हो गया बस। Look at the style of its eating. ये किस तरह का आता है, देखिए इसके खाने का स्टाइल देखिए। मेरे ख्याल में समझ गया कि मैं इधर आया हूँ। केले पड़े हैं भाई। खाना तो काफ़ी मकदार में मिलता है, वैसे अच्छी बात है क्योंकि जानवर अक्सर भूख की वजह से मर जाते हैं।